सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आप अपने वीवो फ़ोन में ब्लूटूथ नेक बैंड जब कनेक्ट करते बट आपको नो साउंड की प्रॉब्लम आती है, नेक बैंड में आपका साउंड नहीं आता है, तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सो जब आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है आपके वीवो के डिवाइस में, तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप अपने वीवो के डिवाइस को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करके देखिए। हो सकता है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाए, या फिर अगर ये तरीका काम न करे तो सेकंड आपको जाना है अपने वीवो डिवाइस की सेटिंग्स पे। देन आपको सिस्टम पे क्लिक करना होगा। सिस्टम पे क्लिक करने के बाद आपको रीसेट ऑप्शंस पे क्लिक करना है। एंड यहाँ पे आपको जो फर्स्ट ऑप्शन मिलता है रीसेट वाईफाई मोबाइल एंड ब्लूटूथ का, सिंपल आपको अपने वीवो फ़ोन में नेटवर्क का सेटिंग्स को रीसेट करना है। ठीक है, जैसे आप लोग नेटवर्क का सेटिंग्स को रीसेट करेंगे, जो भी गलती की वजह से आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आ रही थी सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा। देन आपको ब्लूटूथ नेकबैंड में साउंड आना भी स्टार्ट हो जाएगा। ओके, इसमें आपका कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, आपको निश्चिंत रहना है। सो टॉपिक इस कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।